रवि को मैं कुछ नहीं होने दूंगा भाई। इसको जो करूंगा मैं करूंगा भाई। भाई सबको लगता है कि रवि चुतिया होने की एक्टिंग कर रहा है। बहुत चुतिया भाई, चाय में शुगर फ्री डाल के साथ में 3 वड़ा पाव पिल जाता है। भाई मैं मेरी गुजारिश है कि सोलंकी इसको मैथ सिखा। भाई मैथ हुआ है इसका पूरा, मजाक नहीं कर रहा हूं। पाइथागोरस को इसको लगता है राइनोसेरस के बेटे को बोलते हैं।